हेलो एवरीबॉडी, बहुत दुख के साथ ये वाला वीडियो मैं स्टार्ट कर रहा हूँ क्योंकि मतलब जो हालत है ना, कुछ बोलने को है नहीं। आज है अपना कितना 23 सितंबर और कोलकाता में देख सकते हो पूरा कोलकाता आज डूब चुका है क्योंकि कल रात को लगभग 3-4 बजे यहाँ पे बादल फटा था जिसको क्लाउड बर्स्ट बोलते हैं, जिसकी वजह से भयानक बारिश हुई थी। और ये जो आप देख रहे हो ना, ये है बेसिकली यहाँ पे मैं रहता हूँ, ये मेरा बिल्डिंग है और ये यहाँ पे मेरा पार्किंग लॉट है बेसमेंट के अंदर। ये देख सकते हो, ये अपना रैंप ऐसे उतरता है, पूरा नीचे जाता है अपना पार्किंग में। तो अपनी गाड़ी यहीं पे है, मेरे समेत लगभग 15 से 20 गाड़ी और भी पार्किंग में। हमको कुछ पता ही नहीं चला। सुबह जब अब हम लोग आए तो हमने देखा बेसमेंट के बिल्कुल सीलिंग तक इतना लेवल तक पानी था। अभी फ़िलहाल पंप से पानी निकाला जा रहा है। सुबह सुबह इतना दुख हुआ, मतलब मैं क्या ही बोलूँ, बोलने को कुछ है ही नहीं यार। आप खुद ही समझ सकते हो, जैसे मूवीज़ में दिखाता है ना, तालाब में या फिर समुद्र में गाड़ी डूब जाती है, बिल्कुल अपना ऐसा ही है। गाड़ी का छत तक यहाँ पे नहीं दिख रहा। जितनी भी यहाँ पे गाड़ी है 15-20 सभी की ऐसी हालत है। लगभग अभी कितना हो चुका है, 8 से 10 घंटे हो चुके हैं, अभी भी यही हालत है। और अपना भी किस्मत इतना ही ख़राब था। ये जो अपना सिलसिला हुआ, ये हुआ रात के 3 से 4 के बीच में। उस वक्त गहरी नींद में हम लोग थे, हम लोग कोई आइडिया ही नहीं था कि बाहर इतना कुछ कांड हो चुका है, इतना भयानक बारिश। और ये है अपना पार्किंग लॉट का हालत। दिन में अगर ये होता तब तो ऑब्वियसली हम लोग गाड़ी बाहर निकाल लेते, बट सुबह जब तक हम आए इट वॉज़ टू लेट। और यार मतलब क्या बोलूँ, कुछ बोलने को सच में शब्द ही नहीं बचे। इतना दिमाग ख़राब हो रहा है भाई। अब गाड़ी अपनी क्या हालत होगी, पानी नीचे जाएगा, जाके देखने वाले ऑब्वियसली जो इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स सब तो डैमेज होना ही है। बैटरी भी अपनी डैमेज होनी है। इंजन अगर डैमेज हो जाती है तब अपना मेन दिक्कत बन जाएगा। इंजन सीज हो गई तो टोटल लॉस अपना होपफुली। तो इतना आप लोग प्रे कीजिए कि यार टोटल लॉस की नौबत ना आए, गाड़ी अपनी प्रॉपर रिपेयर हो जाए, इंश्योरेंस में क्लेम भी हो जाए। अब इंश्योरेंस वाले भी क्या ड्रामा करते हैं, नेचुरल कैलामिटी में ये लोग क्लेम देते हैं कि नहीं, खैर वो तो बात की बात देखी जाएगी। क्लेम मिले ना मिले दैट सेकेंडरी, बट गाड़ी अपनी सही सलामत यार रिपेयर हो जानी चाहिए। क्योंकि मेरे लिए जो गाड़ी है सिर्फ एक मटीरियलिस्टिक प्रोडक्ट नहीं है, मतलब बहुत सारी इमोशंस इसके साथ जुड़े हैं। आज मैं यूट्यूब पे जो भी हूँ अपनी गाड़ी की वजह से ही हूँ, क्योंकि मतलब इतना साथ दे इस गाड़ी ने, आज तक बिल्कुल धोखा नहीं दिया। बट आज नेचर ने धोखा दे दिया। अब क्या ही करें यार, पानी नीचे जाने देते हैं, फिर देखते हैं गाड़ी को खोलते। आई थिंक अंदर भी पानी जा ही चुका होगा। इतना जब पानी गाड़ी के सीलिंग के ऊपर पानी है तो अंदर भी अपना पूरा सब कुछ पानी जा ही चुका होगा। मेरा वॉलेट भी गाड़ी के अंदर ही रह गया, सोचो। यार वो बड़ी बात नहीं है। अब पानी नीचे आने देते हैं, RSA को बुलाएंगे क्योंकि गाड़ी को हम स्टार्ट नहीं कर सकते। वाटर लॉगिंग सिचुएशन में कभी भी गाड़ी को स्टार्ट नहीं करना। RSA के द्वारा क्रेन बुलाएंगे, ले जाएंगे सर्विस सेंटर। तो चलो फिलहाल पानी को नीचे आने देते हैं, फिर एक बार देख लेते हैं कि गाड़ी की क्या हालत है। ठीक है, तो अभी बज रहे हैं रात के 12। फाइनली पानी थोड़ा सा नीचे अपना जा रहा है। ये जो आप सामने देख रहे हो ये है अपनी गाड़ी। एक सेकंड फोकस ले ले, देख सकते हो यार किस हालत में अभी है, खुद देखो। सनरूफ तो बच गई, रूफ भी दिख रही है, शीशे भी अपने होपफुली देखने से तो लग रहा है कि बच गए, क्योंकि आजू बाजू में कुछ गाड़ी को मैं देख रहा था सनरूफ टूट चुका है, शीशा टूट चुका है, बट अपना तो यहाँ पे इंटैक्ट लग रहा है। बट खुद आप किस हालत में देखो, बाजू में एक फोर्ड एंडेवर भी है, इसकी भी बच गई है। और ये है अपनी क्या हालत है यार। तो कल रात को मैंने आपको दिखाया था क्या हालत था। फाइनली पानी थोड़ा सा कम तो हुआ है, अभी भी है। और ये दोनों गाड़ी सबसे पहले थी भाई। 300 का जो सनरूफ है वो टूट चुका है, और अपना ये जो है इसका भी ये शीशा निकल चुका है, इसका भी सनरूफ खुल चुका है, टूटा नहीं है, खुल चुका है। अपनी का हालत देखना यार, ये देखो ऑल्टो है, एक रूमियो है, एक अपना ये क्या नाम लेते हैं वैगनर है, एक अपना हाई राइडर है। इसका भी देख सकते हो शीशा जो है ये खुल चुका है, इसका डिक्की भी खुल चुका है यार प्रेशर में। भाई कितना पानी गया है गॉड नोस। अपनी जो हालत है वो देखनी है। ये एंडेवर है और इसके बाजू में ओ शिट मैन, शिट भाई गाड़ी की रंग बदल गई यार। एक चीज़ मेरे को समझ नहीं आया, जब मैंने मतलब मैं गया था, मैंने कार को लॉक किया था, ORMs फोल्डेड थे, अभी अनफोल्डेड है, और यहाँ पे वाइपर भी चले हुए। भाई क्या सीन है मालूम नहीं। अब गाड़ी को देखते हैं चारों तरफ से डैमेज क्या पहुँचा है। बाहर से अपना सनरूफ है या गया? नहीं, अपना सनरूफ है, अपने शीशे भी इंटैक्ट है। पीछे का क्या है ये देखना है। पीछे भाई पानी से पूरी सरक चुकी है गाड़ी, ये देखो दीवार पर टच हो चुकी है पूरी, और शीशा वीशा तो है। चलो अब देखते हैं अंदर एक बार खोल के कैसा है। अब स्मार्ट की से तो खोल नहीं सकते, इसके अंदर का जो फिज़िकल की है उसको मतलब निकाल के खोलना पड़ेगा। देखते हैं अंदर का क्या सीन है।
अंदर से हालत देखो यार, पूरा पानी पानी, ऑब्वियसली पूरा पानी अंदर गया है। शिट मैन, पूरा देखो काला हो चुका है, सीट पूरा भर चुका है पानी में देखो। अरे बाप रे, मैट वैट फूल चुका है पूरा अंदर से पानी से। स्पीकर वीकर जो बोस के डलवाए सब ख़त्म, सेंट्रल स्पीकर डलवाया सब ख़त्म, आपको दिखाया था वीडियो। बाकी जो अपना प्लान था, एम्पलीफायर डलेगा, लाइट डलेगा, फ़िलहाल के लिए तो सब कुछ ख़त्म। देखते हैं अंदर मेरा सामान है, पर्स है, माइक है, ये बच गया या फिर ये देखो, इस समय वीडियो बनाता हूँ माइक भी रह गया था अंदर ही, क्या ही मालूम था, ये देखना पड़ेगा। देख सकते हो इधर पूरा पानी भर चुका है, इसके पता नहीं क्या सीन है भाई, इसके अंदर ही पानी गया है क्या, गॉड नोज। यहाँ पे देख सकते हो डिस्प्ले की ये हालत है, और मतलब जो भी हालत है देखा नहीं जा रहा। खैर देखते हैं, पानी उतरता है फिर सर्विस सेंटर को बुलाएंगे, RSA वाले को। अब मेरे को डर यही है, गाड़ी को मैं यहाँ से निकालूंगा कैसे, स्टार्ट तो मैं नहीं कर सकता, स्टार्ट करूँगा तो स्टार्ट होगा भी नहीं, बैटरी ख़त्म है। अब लॉक है इसीलिए स्टीयरिंग भी लॉक है, अब यहाँ से मैं गाड़ी को निकालूंगा कैसे। किसी को अगर कुछ मालूम है तो मेरे को बताना, ऐसे गाड़ी निकलेगी कैसे, टोइंग वैन जब आएगी तो कैसे निकालेंगे, आई डोंट नो। तो अभी हो चुके हैं लगभग 10 दिन पूरे। 10 दिन पहले मैंने आपको दिखाया था अपना जो पानी है वो बेसमेंट से उतरा था। फाइनली गाड़ी मैंने लगा दी है सूजर्स ऑटो स्पा पे। अब आप लोग बोल सकते हो यार इतना बड़ा काम है, तूने किया कि ऑथोराइज सर्विस सेंटर में गाड़ी क्यों नहीं दिया, तू बाहर लोकल में क्यों करवा रहा है। यार मतलब मैं आपको क्या ही बताऊँ, इस इंसिडेंट के बाद ना मेरी जो आँख खुली है, ये जो ऑथोराइज सर्विस सेंटर है ना, इनका जो रियलिटी मेरे को पता चला कि कितने बड़े ये लोग हरामी हैं। मतलब एक डिटेल वीडियो इसके बाद मैं उसी पे बनाने वाला हूँ, इनको पूरा एक्सपोज करने वाला हूँ कि मतलब इनको इतना हम लोग शरीफ समझते थे ना, हम लोग क्या टाटा महिंद्रा इनको गाली देते थे, इनकी फालतू सर्विस है, किया तो बहुत ज़बरदस्त सर्विस है, ऐसा मैं समझता था। बट जो मेरी आंखें खुली है, छोड़ो, उस पर एक डिटेल वीडियो बनाने वाले हैं। बट मुद्दे की बात बता देते हैं, गाड़ी मेरी बेसमेंट में लगभग 3 दिन वैसे ही पड़ी थी, क्योंकि कोलकाता में इतना मतलब हालत ख़राब था ना, लगभग 10 से 12 हज़ार गाड़ियाँ डूब चुकी थी। तो टोइंग वैन मिलना लगभग इम्पॉसिबल हो चुका था, और बहुत सारे टोइंग वैन तो खुद ही डूब चुके थे। तो मैं आपको बता देता हूँ, 3 दिन बाद मेरा जो इंश्योरेंस है, न्यू इंडिया इंश्योरेंस का, मेरा जो सर्वेयर है मेरे घर पर आया, और मेरे को तो लगा था वो टोटल लॉस ही डिक्लेयर करेगा, क्योंकि मेरे बिल्डिंग में बाकी जितनी भी गाड़ियाँ डूबी थी ना, सभी जो अपने इंश्योरेंस के सर्वेयर्स थे उनके रिस्पेक्टिव वाले, सभी ने मतलब यही बोला कि टोटल लॉस में ही जाएगी। बट मेरा वाला जो सर्वेयर था वो आया, मेरे को बोला आप इमीडिएटली गाड़ी को वर्कशॉप ले जाओ। उन्होंने मेरे को मेल में कुछ गाइडलाइंस दी, अभी मैं आपको स्क्रीन पे दे दूंगा। उन्होंने बताया ये गाइडलाइंस अगर स्ट्रिक्टली ढंग से फॉलो किया जाए तो गाड़ी बच सकती है 90%। तो वो सुन के थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आया, दिल को भी थोड़ा सा बेहतर लगा। और इतने दिनों से वीडियो मैंने नहीं बनाया, क्योंकि यार मतलब दिल पे जो बीती है ना, मेरे को ही मालूम है। अभी फाइनली गाड़ी लगा दी है सर्विस सेंटर में, थोड़ा सा मतलब सुकून मिला है। और मतलब बेसमेंट से निकालना एक चैलेंज था, मैं आपको क्या ही बताऊं, क्योंकि जो टोइंग के क्रेन वाले थे, इन्होंने बोला कि वो लोग अंडरग्राउंड में नहीं जा सकते। तो हमने क्या किया, गाड़ी का जो अपना स्टीयरिंग व्हील है वो पूरा खोल दिया, क्योंकि स्टीयरिंग हो चुका था लॉक। कार में पावर हम इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई नहीं कर सकते, तो इसीलिए पूरा स्टीयरिंग हमको खोलना पड़ा। लॉक हटाया, गाड़ी को धक्का मार के निकाला, फिर बेसमेंट से हमने हटाया स्कॉर्पियो के थ्रू। ये जो सिल्वर स्कॉर्पियो देख रहे हो ना, सूजर ऑटो स्पा वालों ने ही मेरे को भेजा था, पुलिस की गाड़ी है। और इससे हमने अपनी गाड़ी को टो करके पूरा बेसमेंट से उठाया। फिर जब हमने ग्राउंड फ्लोर पे उठा दिया था, फिर टोइंग वाले यहाँ पे ले आए। अनफॉर्चुनेटली ये स्कॉर्पियो से टोइंग करने का जो वीडियो है मेरे पास अवेलेबल नहीं है, क्योंकि उस वक्त बहुत टेंशन का माहौल था, खींच पाएगी नहीं पाएगी, अगर रस्सी टूट गया तो क्या हो जाएगा, बहुत डर का माहौल था। जो भी हो, फाइनली आ चुके हैं सूजर्स ऑटो स्पा पे। इन्होंने मेरे को कॉन्फिडेंस दिया है कि कार को रिस्टोर कर देंगे, अच्छी हालत में, कोई दिक्कत नहीं आएगी, बट टाइम थोड़ा ज़्यादा लगेगा। यहाँ पे हालत कितनी बुरी है अंदर, मैं आपको दिखा देता हूँ कि कितनी सारी जो गाड़ी है डूबी है। फॉर एग्जांपल ये देखो, वेंटो देखो, ये पानी में डूब चुकी है। सीट वीट सब कुछ इसका खोल दिया गया है, ताकि जो ड्राइंग वगैरह है वो कर दिया जाए। अंदर टियागो देखो, टियागो की भी कहीं ना कहीं वैसी आप हालत देख सकते हो। आपको मैं यहाँ से दिखा देता हूँ, ये देखो, इसका पूरा सिस्टम अपना खुला पड़ा है। जितनी भी गाड़ी आप यहाँ पे देख रहे हो ना, सभी में पानी जा चुका है। इसकी तो फिर भी थोड़ी सी ठीक है। ये जो अपना C3 एयरक्रॉस है, इसकी भी वही हालत है। सीट वीट कितने सारे पड़े हुए हैं, देख सकते हो। वो है अपनी गाड़ी, उस पर भी आएंगे। वेन्यू में भी पता नहीं क्या सीन है, इसका शायद कुछ और काम हो रहा होगा, पानी रिलेटेड नहीं, दूसरा कुछ मैकेनिकल काम होगा। ये जो टाटा सफारी आप देख रहे हो ना, सूजर्स जो अपना वर्कशॉप है, इनके जो ओनर है, इनकी खुद की गाड़ी डूब चुकी है। बताओ,
ओनर साहब की गाड़ी की हालत देखो, सेम अब हालत अपनी होने वाली। पूरा सब कुछ यहाँ पे खुल चुका है, देख सकते हो A to Z। कुछ भी पैनल यहाँ पे इंटैक्ट नहीं है, जस्ट डोर पैड्स और रूफ को छोड़ के। अपनी तो खैर रूफ लाइनिंग भी खुलने वाली है, क्योंकि मेरी गाड़ी में तो छत तक पानी जा चुका था। और टाटा की क्वालिटी आप देखो, रस्ट जस्ट हर एक एंगल से देखो। ये रस्ट जो है ना, कुछ तो जो पानी जमा है उससे आया है, बट बहुत सारे अदर एलिमेंट्स जहाँ पे आप रस्टिंग देख रहे हो, ये पहले से ही थे। मतलब खड़ी खड़ी कार में रस्ट पकड़ गई बिना किसी पानी के। तो ये है टाटा की क्वालिटी, आप जस्ट खुद देखो। फिर अगेन ये टियागो है, इसकी भी सीट वीट खुली थी, आई थिंक ये ड्राई हो चुकी होगी। ये सोनेट, ये भी आई बिलीव ये लोग बता रहे थे कि ये भी मेरी तरह ही पूरी डूब चुकी थी। इसका भी कारपेट वारपेट देखो, सब कुछ पैनल निकल चुका है। ये अपनी सफारी की सीट्स है, इसका भी जस्ट ये हालत देखो। फिर यहाँ से सब कुछ अपना पैनल निकल चुका है। अब मेन अपनी जो गाड़ी है ये मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो आप सीट्स देख रहे हो ना, ये सब मेरी खुद की गाड़ी की सीट्स है। ये स्पेयर व्हील भी मेरी, आज तक कभी स्पेयर व्हील यूज़ में नहीं आई। जस्ट हालत देखो, जितनी सारी आपने गाड़ियाँ देखी ना, सबसे गंदी हालत, सबसे मतलब भयानक हालत इसी की हुई है। इतना सारा कीचड़ पानी आप और किसी गाड़ी पर नहीं देख रहे हो, क्योंकि इतना पानी किसी भी गाड़ी में नहीं गया अभी तक। बूट खोलने में भी डर लग रहा है भाई। ये देखो अपनी गाड़ी की ये है हालत। स्पेयर व्हील हमने निकाल दिया है, सीट वीट सब कुछ, कारपेट A to Z सब कुछ हटा दिया है। और इतना बुरा टाइम था ना कोलकाता में, बिल्कुल दुर्गा पूजा के 1-2 दिन पहले ये हादसा हुआ। अब दुर्गा पूजा कोलकाता में कितना बड़ा फेस्टिवल है आप सबको पता ही है। तो जो अपने मैकेनिक्स है, स्टाफ है, ये लोग अवेलेबल नहीं थे, छुट्टी पे थे, तो वर्कशॉप अपना 4-5 दिन तक बंद था। आज फाइनली खुली है, बट आज भी हार्डली आप देख सकते हो 2-3 मैकेनिक ही आई है। तो लगभग काम स्टार्ट होते होते मतलब सब कुछ पैनल खुलते खुलते और कहीं ना कहीं 1 हफ्ता लग ही जाएगा। तो फ़िलहाल जस्ट सब कुछ सुखाने के लिए कारपेट, मैट, सीट वगैरह हमने हटाया है। और सच बताओ गाड़ी की हालत ना देख ही नहीं जा रही भाई, क्या हालत साइड से। अब देखो एक बार बाहर से मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखो, ये अभी भी लगा हुआ है। इससे हमने टो किया था ना, मैंने बताया ना स्कॉर्पियो से, तो ये अभी भी है। पूरी गाड़ी की कलर ही बदल चुकी है। अलॉय नए लगवाए थे, ये अभी भी चमक तो रहे हैं। खैर स्पीकर वीकर तो सब अपने गए, सेंटर स्पीकर इतना क्या बताऊँ, छोड़ो। ये देखो सब कुछ हालत, दिस इज़ द कंडीशन। उस साइड से भी एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ क्या हालत है। ये दिन देखना पड़ेगा, ज़िंदगी में भी हमने नहीं सोचा था। बिल्कुल मतलब क्या कहते हैं, बियॉन्ड इमेजिनेशन। स्टीयरिंग व्हील हमने बताया ना खोला, दोबारा हमने फिट कर दिया, बीच का अभी तक नहीं खोला, क्योंकि इवेंचुअली सुखाने के लिए सब कुछ खोलना ही पड़ेगा। सब कुछ A to Z, डैशबोर्ड वैशबोर्ड सारा पैनल खुलने वाला है। ठीक है, नीचे की भी हालत देख सकते हो, ये पैनल, फिर अपना जो फ्यूज़ बॉक्स वगैरह है, ऐसी इसकी कुछ हालत है। खैर जो भी हो, पहले के मुकाबले अभी थोड़ा सा बेहतर ही हूँ, क्योंकि एटलीस्ट गाड़ी वर्कशॉप तक पहुँच चुकी है ना। क्योंकि जब बेसमेंट में खड़ी खड़ी मेरे सामने गाड़ी सड़ रही थी, तब इतना दुख हो रहा था, इतना बुरा लग रहा था कि मैं कुछ कर नहीं पा रहा। बट अभी एटलीस्ट सेफ हैंड्स में है। और सूजस वर्कशॉप जहाँ पे मैं हूँ, सबसे बढ़िया बात पता है क्या है, यहाँ पे काम इतना अच्छा होता है ना। मैंने खुद अपनी कार का बहुत सारा काम यहाँ पे करवाया है। और यहाँ के जो मैकेनिक्स है बिल्कुल अपनी गाड़ी समझ के काम करते, इतनी बारीकी से, इतनी मतलब केयर लेके करते हैं। ऑथोराइज सर्विस सेंटर में गाड़ियाँ वॉल्यूम में आती है, वो लोग खोलते हैं, पटकते हैं, उनके लिए गाड़ी जस्ट एक जॉब कार्ड है। बट यहाँ पे ये कोई पेड प्रमोशनल वीडियो नहीं है, मैं जो जेन्युइनली फील करता हूँ वो मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे केयर से काम होता है। तो एटलीस्ट इतना तो मेरे को बिलीव है कि अगर यहाँ पे गाड़ी ठीक नहीं हुई ना, तब तो पूरे कोलकाता में कहीं पे भी गाड़ी रिपेयर नहीं हो पाएगी। बट इन्होंने मेरे को कॉन्फिडेंस दिया कि गाड़ी को ये लोग जिंदा करके दोबारा मेरे को देने वाले हैं। गाड़ी अपनी पूरी परफेक्ट कंडीशन में ठीक हो जानी चाहिए। तो इस वीडियो के थ्रू मैंने आपको सोचा थोड़ा सा अपडेट दे दूं कि गाड़ी की फ़िलहाल ये हालत है। नेक्स्ट वीडियो मैं बनाने वाला हूँ सर्विस सेंटर ऑथोराइज जो किया है, उन्होंने मेरे साथ जो किया हरकत, तो वो मैं आपको पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ कि क्या किया। फिर मैं सोच रहा हूँ इस पर पूरा एक प्रोजेक्ट सीरीज़ ही बना दूँ, क्योंकि देखो मेरे को वैसे भी इस कार का हर एक जो काम हो रहा है, वीडियो जो इंश्योरेंस का सर्वेयर, उसको भेजना ही पड़ेगा। तो मैंने सोचा व्हाई नॉट मैं यूट्यूब पे पूरा एक सीरीज़ बना दूँ, जहाँ पे आपको दिखाऊंगा एक पूरी डूबी हुई गाड़ी को किस तरह से रिस्टोर किया जा सकता है, कितना टाइम लगता है, खर्चा कितना आता है, इंश्योरेंस कितना % उसका कवर करते हैं, बाकी ठीक होने के बाद कौन कौन सी प्रॉब्लम्स उसमें आती है या फिर नहीं आती। तो गाड़ी अपनी पूरी ठीक होते होते लगभग 1 महीना तो लगने ही वाला है, क्योंकि बहुत ये मेजर काम है। तो ये सीरीज़ चैनल पे आने वाली है, 1 बाय 1 जो काम होता रहेगा सब कुछ मैं आपको A to Z दिखाने वाला हूँ। तो नेक्स्ट वीडियो के लिए बने रहना, जो किया को एक्सपोज करने के लिए मैं बनाने वाला हूँ। वीडियो पसंद आया, वीडियो को लाइक करना। कोई अगर आपको सजेशन देना है तो कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला है। अगर आप भी कोलकाता से बिलोंग करते हो और आपकी भी कुछ ऐसी हालत हुई है
क्योंकि इससे बुरी तो क्या ही हालत हो सकती है। मतलब इससे अगर थोड़ी सी बेहतर हालत है या फिर सेम हालत है, मेरे को कमेंट में बता देना कि आपका अभी क्या स्टेटस है, आपका सर्वेयर वर्कशॉप वाले आपको क्या बोल रहे हैं। ठीक है, तो चलिए फ़िलहाल मैं यहाँ से निकलता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।